हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गाढ़ा। और आप ये सर्दी खांसी और इम्यूनिटी के लिए भी यूज़ कर सकती है इस गाढ़े को। इसके लिए हमें चाहिए होगा तुलसी के पत्ते। 15 से 20 मैंने तुलसी के पत्ते लिए और मैंने लिए 3 से 4 लौंग और 4 से 5 मैंने लिया है काली मिर्च साबुत और एक छोटी इलायची। और साथ ही मैंने लिए कच्ची हल्दी और छोटा सा टुकड़ा मैंने लिया है अदरक का। इन सबको हम अच्छे से कूट लेंगे। इसमें आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। मैं इन सबको अच्छे से क्रश कर लूँगी इसमें। और ये मेरा अच्छे से पेस्ट बन गया इसका। और हमें चाहिए होगा इसके लिए पानी। आप पानी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आप कितने लिए बना रहे हो। मैं 3 कप बना रही हूँ तो मैंने 3 कप पानी यूज़ किया है। ये मैंने गर्म पानी यूज़ किया है, आप ठंडा भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। मैंने इसको केटल में गर्म कर लिया था। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी टेस्टी लगती है, प्लीज़ ज़रूर ट्राई करना। और ये मेरी बेटी को बहुत पसंद है, वो बड़ी खुश होके पीती है। मैं ऐड कर लेती हूँ इसके अंदर। इसको हम अच्छे से करेंगे बॉईल 5 से 10 मिनट के लिए। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ तुलसी के पत्ते। और मैं इसे ढक के पकाऊंगी 5 मिनट के लिए। अगर आप ठंडा पानी यूज़ कर रहे हैं इसमें तो आप इसे 10 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करना। फ्रेंड्स, मैं 5 मिनट के बाद आप कर देते हो गैस को बंद। ये अच्छे से बॉईल हो गया। ये कितना अच्छा कलर आ रहा है, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इसकी, बहुत ही टेस्टी बनती है। अब मैं इसे बंद कर देती हूँ गैस और अब छान लेती हूँ इसको। मैंने निकाली है 2 कप में। और लास्ट में हमें इसमें ऐड कर रहा हनी। मैं ये ½ टी स्पून ले रही हूँ, आप 1 भी डाल सकते हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, ये मेरी आज की रेसिपी बिल्कुल रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।